लाइक काइंड ऑफ माई ड्रीम बाइक। बाय द वे गाइस, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। So are you excited? तो गाइज फाइनली अभी आज वो दिन आ चुका है जब हम लोग जा रहे हैं अपनी BMW की डिलीवरी लेने। तो कि इन लोगों ने कैसे लाइक इसका सोचा कि मेरे को बाइक कैसे चाहिए होगी। एक्चुअली मैंने यहाँ पे ये दिस इज लाइक काइंड ऑफ माई ड्रीम बाइक अभी के लिए S1000 RR, जो कि मेरे को बहुत पसंद आ रहा है। कि मेरे को बाइक्स का बहुत शौक है, लेकिन कभी मेरे को ऐसा लाइक ऐसा हो नहीं पाया कि मैं अपनी शौक पूरी करूँ, समझ रहे हो। लेकिन ये शौक थी तो शौक है, अभी हमने पूरी नहीं करनी चाहिए। तो आई गेस इन लोगों ने यही देखा होगा और यही देखकर सोचा होगा कि यार क्यों ना इसको एक बाइक गिफ्ट कर देता है। एनीवे सो अभी हम लोग जा रहे हैं उसकी डिलीवरी लेने। सब लोग रेडी हो रहे हैं, मैं तो पूरा रेडी हो चुका हूँ ऊपर से लेकर नीचे तक। ये रहा हमारा पूरा फुल आउटफिट। सो चलो यहाँ से निकलते हैं अभी फटाफट से। BMW शोरूम में सब कुछ रेडी है, बाइक खड़ी है, बस उठा के लेके आनी है। पेपर वर्क डन, सब कुछ एवरीथिंग इज डन एंड जाना है उठा के लाना। बाय द वे सबको पता चली गया होगी हम लोग की कौन सी बाइक है। तो बाइक इज G310 RR, जो कि बहुत व्हाइट एंड ब्लू कलर, जिस कलर की मैंने टी शर्ट पहनी है ना, सेम टू सेम इसी कलर की मैंने पहनी भी इसीलिए कि आज मैं लेकर आऊंगा तो थोड़ा अच्छा लगेगा, एकदम मैच करेगा कलर वगैरह। बुक करा दी गई थी हम लोगों की काफी टाइम पहले, जब मैं आया था तभी बुक करा दी थी एंड आज आई गेस आफ्टर 8 to 9 डेज बाद वो आ चुकी है। वेटिंग पे थी। बाय द वे गाइस, मैं बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। और भाई तुम भी रेडी हो? बाकी तो रेडी है। चलो जल्दी खाओ ना यार। अभी तुम क्या खा रहे हो? जलेबी, दही जलेबी खाया जा रहा है भाई। लेट्स गो गाइस। भाई भी रेडी हो चुका है, ये चला के चलेगा कार, उधर से कार लेके आएगा हम लोग, मैं उधर से बाइक लेके आऊंगा। लेट्स गो। तो भाई लोग पहुंच चुके हैं हम लोग BMW शोरूम, जो कि हमें लग गया ऑलमोस्ट 1 घंटा लग गया, बहुत दूर है मेरे यहाँ से, बट फाइनली पहुंच चुके हैं एंड बहुत एक्साइटेड हूँ मैं। अंदर खड़ी हुई है अपनी बाइक जिसको हमको लेना है। सो लेट्स गो। हाँ भाई थक गए बैठे बैठे, चलो लेट्स गो। तो गाइस जो बाइक मैं लेने वाला हूँ वो है ये, ठीक है, G310 RR, सेम कलर लाइक सेम यही वाली बाइक की है। ये वाली अपनी नहीं, अपनी वाली रेडी खड़ी है। एंड ये बाय द वे जो बाइक खड़ी है ये है S1000 RR, जो कि एक तरीके से मेरी ड्रीम बाइक है। पानी पी लेते हैं थोड़ा। So are you excited for your new gift finally after a long time? Yes. 1, 2, 3. Congratulations. तो गाइस मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ अभी एंड अभी जस्ट मैं अपनी बाइक पे बैठा हूँ एंड यहाँ से निकलने वाले हैं हम लोग यहाँ से भी सीधा घर पे। बाकी ये भाई और अपनी बहन लोग सब लोग कार से आ रहे हैं, ठीक है, एंड मैं निकलने वाला हूँ बाइक से। काफ़ी दूर है तो काफ़ी लंबी फर्स्ट राइड ही काफ़ी लंबी राइड हो जाएगी। यहाँ से 60 to 70 किलोमीटर्स है। एंड हमारे वैसे बाय द वे रास्ते में एक मेरा एक फ्रेंड है, बोल लो नया फ्रेंड बना है, तो वो ब्लॉगर है, मोटो ब्लॉगर है। तो उसने कहा था कि यार थोड़ा हमको भी बुला लेना, ठीक है, तो नई बाइक की डिलीवरी ली है तो उससे मिल लेंगे रास्ते में, ठीक है। चलो गाइस सीधा भी आपको अपने एक फ्रेंड से मिलाते हैं एंड देन उसके बाद हम सीधा घर चलेंगे, मम्मी को दिखाएंगे, मम्मी का रिएक्शन लेंगे, ठीक है। तो गाइस जैसा कि मैंने कहा था कि हमारे एक फ्रेंड है जो कि लखनऊ से ही है, मोटो ब्लॉगर है, ठीक है। तो ये हमको वहीं BMW की शोरूम में मिल गए थे। हमारे भाई हम काफ़ी टाइम से फॉलो करते थे, तो इनके साथ ही अभी मेरे साथ ये इनकी बाइक है और ये अपनी बाइक है, तो इनके साथ ही थोड़ा राइड वाइड करा अभी। एंड जो भी कहो यार, भाई एकदम स्मार्ट जरूर लग रहे हैं, सच्चे में पूरा एकदम प्रॉपर ड्रेसअप सेम पहने, वाइट भी कलर की बाइक ये जानबूझ के मैं वाइट और ब्लू पहना था आज। बाइक भी वैसी ली मैंने, ये हमने भी वाइट ही पहन लिया। एंड चलो गाइस घर पे चलते हैं सीधा अभी एंड देन आप लोगों से मिलते हैं, ओके सी यू। तो गाइस घर पहुंच चुके हैं हम लोग, वैसे रात हो गई है तो अभी भाई, लेकिन क्या मज़ा आया है मेरे को इसको चलाने में, लिटरली भाई। और मैं मजाक नहीं कर रहा, मेरे को एक आदमी जा रहा था बाइक से, वो जाते हुए बोलता है भाई नाइस बाइक, मतलब ऐसे रिएक्शन मिले हैं ना, क्या ही बताऊँ। एक्चुअली मेरे एरिया में लाइक जहाँ पे मैं रहता हूँ ना, वहाँ की लाइक वहाँ पे ऐसी एक भी गाड़ी नहीं है, मतलब BMW तो है ही नहीं किसी के पास, तो बहुत ही यूनिक है। दिस वॉज द ओनली रीजन कि मैंने BMW लिया है, बिकॉज KTM ड्यूक ये भरी पड़ी है मेरे एरिया में, लिटरली मतलब जिसको देखो साला ड्यूक लेके निकल जाता है। तो मैं सोचा भाई कि ऐसी बाइक लेते हैं जो हो ही ना। सो या भाई जो मजा आया इसको चलाने में, बहुत तगड़ी बाइक है बाय द वे। इसका प्रॉपर गाइस रिव्यू करेंगे हम लोग, एक वीडियो बनाएंगे, इसमें आपको प्रॉपर दिखाएंगे इसमें क्या क्या है फीचर्स वगैरह। BMW मोटरसाइकिल, लेट्स गो। चलो
चलो आ जाओ गाइस, मम्मी ऊपर है, मम्मी को अभी नीचे बुला के लाएंगे, थोड़ी पूजा वूजा करेंगे। अभी तो रात होगी तो मंदिर तो जा नहीं पाएंगे अभी। हम लोग सोच रहे हैं कल सुबह जल्दी अर्ली मॉर्निंग उठ के मंदिर चलें, ठीक है। सो या मम्मी को दिखाते हैं, मम्मी का रिएक्शन लेते हैं, घर वाली पूजा कर लेते हैं। The next day. तो गाइस हम लोग फाइनली मंदिर पहुंच चुके हैं एंड अभी जस्ट बाइक की हमारी पूजा वगैरह हो गई है, ठीक है। एंड बहुत ट्रैफिक से आना पड़ा बाय द वे, लेकिन अभी फाइनली सब कुछ हो चुका है। सो अभी चल के एक बार अंदर चल के दर्शन कर लेते हैं एंड देन यहाँ से फिर निकलते हैं। सो गाइस बाइक का लाइक पूजा वगैरह सब कुछ हो चुका है एंड अभी टाइम आ चुका है इस व्लॉग को एंड करते हुए। लेकिन उसके पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूँ, ठीक है। काम करते हैं गाइस, छत पे चलते हैं बिकॉज बहुत अच्छा मौसम हो रहा है, तो छत पे चल के आप लोगों को एक चीज़ बताता हूँ, ओके। और भाई क्या मौसम हो रहा है यार, सनसेट भी देखने मिल जाएगा यार आज तो मस्त। ओके गाइस, तो चलो अभी बात कर लेते हैं। अभी मेरे को आप लोगों से ये बताना था कि गाइस मेरे को बहुत टाइम से मोटो व्लॉगिंग का शौक है, ठीक है। मोटो व्लॉगिंग को बहुत टाइम से करनी थी, ठीक है। लेकिन अभी तो बाइक भी आ चुकी है और मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ उसके लिए। सो अगर आप लोग मोटो व्लॉगिंग देखना चाहते हैं इन फ्यूचर तो कमेंट्स में ज़रूर बताइए। हम लोग उस फिर प्रॉपर गोप्रो वगैरह थोड़ा लेंगे, सेटअप करेंगे अच्छे से एंड थोड़ा घुसेंगे मोटो व्लॉगिंग में। लेकिन एक छोटी सी प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम ये है, ये देखो मम्मी है ना, ओ भाई मोटो व्लॉगिंग भाई यार मेरे को घर वाले मोटो व्लॉगिंग नहीं करने दे रहे, स्पेशली मम्मी बिल्कुल नहीं करने दे रही है। उनको थोड़ा सा डर रही है कि हाँ भगाएगा बाइक, ये रेसिंग करेगा ये वो। लेकिन उनको मैं समझा रहा हूँ मोटो व्लॉगिंग रेसिंग नहीं होती है, स्टंट करना मोटो व्लॉगिंग में नहीं आता है, तो उनको समझ नहीं आ रहा। उनको लग रहा है मोटो व्लॉगिंग मतलब ये उनको समझ रहा है। तो प्लीज़ तुम लोग कमेंट करो, मम्मी को थोड़ा बताओ, वो कमेंट्स देखेंगी और मेरी बात नहीं मानना, इन लोगों की बात मान लेना, ठीक है। उनको थोड़ा बताओ कि मोटो व्लॉगिंग मेरे को करने दे एंड वो फुल्ली सेफ होता है, ऐसा कुछ नहीं है कि उसमें स्टंट करना है, ये करना है वगैरह वगैरह। प्लीज यार तुम लोग कमेंट करो, अगर तुम लोग मोटो व्लॉगिंग देखना चाहते हो तो मम्मी को बना लो, मैं तो मान चुका हूँ, ठीक है। चलो इसी के साथ सनसेट भी हो चुका है, बहुत प्यारा भाई। और इस व्लॉग को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। दिन भी खत्म हो रहा है, व्लॉग भी खत्म हो रहा है। मिलते हैं आपसे सीधा अपने नेक्स्ट व्लॉग में। आई होप आप लोग ये व्लॉग अच्छा लगा होगा एंड मैं तो बहुत ही ज्यादा खुश हूँ गाइस अभी। मतलब मेरे पास ऐसा हो गया कि मैं बोर नहीं हो सकता अब कभी बोर होगा तो बाइक लेके निकल लूंगा। एनीवेज चलो बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू सो मच फॉर ऑल योर लव एंड सपोर्ट। आप लोगों के बिना ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं था, तो यार थैंक यू सो मच एंड वंस अगेन तुम लोगों को भी थैंक यू सो मच, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर, सी यू गाइस इन माय नेक्स्ट व्लॉग, बाय बाय।